लोगों को बहुत गर्मी लग रही है, हमें एसी कब मिलेगा? आज भारत को 500 करोड़ पेड़ों की जरूरत है और ये तो बस शुरुआत है। 45 डिग्री से 39 डिग्री को 55 डिग्री से 60 डिग्री बनने में देर नहीं लगेगी। 60 डिग्री पर इंसान जीवित नहीं रह पाएगा। हमें समझना होगा और पौधे लगाने होगा। अभी से पेड़ लगाओ, क्योंकि एक पेड़ बड़ा हो सकता है, इसमें 5 से 7 साल लगेंगे। अभी बारिश आ रही है, 2 पेड़ जरूर लगाओ। सब कुछ सरकार पर मत छोड़ो। कृपया इस पोस्ट को 3 और लोगों तक अग्रेषित करें ताकि यह संदेश फैलता